بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. عزیزان محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہماری گفتگو مقصد اول میں اوامر کے بارے میں تھی، اور مقصد اول چند فصول پر مشتمل تھا، اور فصل دوم ہیئت امر کے بارے میں ہے، اور اس میں چند مباحث ہیں، اور ان میں سے مبحث اول ہیئت امر کے مفاد کے بارے میں ہے. ہم پہلے ہی گفتگو کر چکے ہیں کہ مادہ امر سے مراد کیا ہے. تو ہم نے کہا مادہ امر سے مراد الف میم را ہے. تو پھر ہیئت امر کیا چیز ہے؟ تو فرماتے ہیں ہیئت امر یعنی صیغہ افعال کو کیا کہا جاتا ہے؟ اس کو صیغہ افعال یعنی جتنے بھی جو اوزان ہے فعل امر کے، جتنے بھی جو اوزان ہے ان کو ہیئت امر یا صیغہ امر کہا جاتا ہے. مثلا افعل ہے، اضرب ہے، مثلا واعلم ہم کہتے ہیں، مثلا اجلس ہے، بہت ساری مثالیں موجود ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ جو ہیئت امر ہے یہ کس چیز کے لیے وضع ہوئی ہے؟ یہ جو صیغہ افعال ہے یہ صیغہ کس معنی پر دلالت کرتا ہے؟ تو ہیئت امر کے معنی کے بارے میں اختلاف موجود ہے، یعنی متفقہ کوئی ایک نظریہ یہاں پر مجموعی طور پر موجود نہیں ہے، بلکہ مجموعی طور پر چار اقوال موجود ہیں. ان میں سے پہلا قول یہ ہے کہ ہیئت امر وجوب کے لیے وضع ہوئی ہے، یعنی جب بھی کوئی شخص جو عالی ہو اور مستعلی بھی ہو اور وہ امر کرے، مثلا وہ کہہ دیں واعلم جانے، یا ان تمام سامعین کو مخاطب کرتے ہیں واعلمو کہیں، یا مثلا اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے اقیم الصلاۃ و آت الزکا، مثلا نماز قائم کریں، زکوٰۃ دے دیں، وانفقوا راہ الہی میں خرچ کرے. تو یہ جتنے بھی جو صیغے ہیں یہ صیغے کن معانی پر دلالت کرتے ہیں؟ تو پہلا قول یہ ہے کہ ہیئت امر وجوب کے لیے وضع ہوئی ہے. پس جب بھی کوئی امر آپ تک پہنچیں شاری کی طرف سے، تو اس امر کا امتثال ضروری ہے، اس کو وجوب کی نیت سے بجا لانا ضروری ہے. دوسرا قول یہ ہے ہیئت امر ندب کے لیے وضع ہوئی ہے، ندب یعنی مستحب کے لیے. جب بھی کوئی امر آئے وجوب پر کوئی قرینہ موجود نہ ہو تو وہ جو امر ہوگا وہ امر استحباب پر دلالت کرے گا. تیسرا یہ ہے کہ ہیئت امر مطلق طلب بن قدر جامع کے لیے وضع ہوئی ہے، یعنی نہ اس کو ہم اتنا سمجھ سکتے ہیں کہ جب بھی کوئی امر کریں اس ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ مولا نے تقاضا کیا ہے مامور بہ کو انجام پائیں، لیکن واجب ہے یا مستحب اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے. اور جو چوتھا قول ہے وہ کیا ہے؟ چوتھا قول ہیئت امر انشاء بعث کے لیے وضع ہوئی ہے. اور صاحب کتاب فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں صاحب کتاب؟ ہیئت امر انشاء کے لیے وضع ہوئی ہے. یعنی کیا مطلب ہے ہیئت امر انشاء کے لیے وضع ہونے کا؟ مطلب یہ ہے والحق انہا موضوعہ لانشاء البعث الی ایجاد متعلقہ. فرماتے ہیں کہ یعنی ہیئت امر متعلق امر کو وجود میں لانے کے لیے، مامور کو آمادہ کرنے اور برانگیختہ کرنے کے لیے وضع ہوئی ہے. یعنی جب بھی امر
हो तो वहाँ पर यह अमर दलालत करता है कि मामूरुन बिह अपनी जगह से आगे बढ़ें और हरकत करें और उस मामूरुन बिह को अंजाम देने के लिए इकदाम करें। यह साहिब किताब का नज़रिया है। तो साहिब किताब की दलील क्या है? तो फरमाते हैं उनकी दलील तबादुर और इंसिबाक है। चूँकि हमारी गुफ्तगू किस चीज़ के बारे में हो रही है? हमारी गुफ्तगू वज़ा के बारे में हो रही है। हमने कहा कि ये जो हयात अमर है किस चीज़ के लिए वज़ा हुई है, तो जहाँ भी वज़ा के बारे में गुफ्तगू होगी वहाँ पर दलील तबादुर है, सेहत सर्व है, वह सेहत हमल है। ये चीज़ें जो है हम तदील के तौर पर पेश करेंगे। यहाँ पर भी तबादुर और इंसिबाक किस चीज़ के बारे में है? यानी इंशाए बास के लिए है। मसलन मौला अपने आबिद से कहता है इज़हब इला सूक वश्तरी लहमा, बाज़ार जाएं और जाके गोश्त ख़रीदे। तो इसका मतलब क्या? इसका मतलब यह है कि ये जो आबिद है उसे चाहिए अपनी जगह से उठें और इस मौला का जो हुक्म है उस हुक्म को इम्तिसाल करते हुए, इस हुक्म को बजा लाते हुए बाज़ार जाएं और बाज़ार से गोश्त ख़रीद के ले आए। तो जब भी कोई इस किस्म का अमर इस्तेमाल करता है तो हमारे जहन में फौरन यही माना आता है कि मौला ने या आमिर ने हमसे किसी चीज़ को अंजाम देने का तकाजा किया है, बस क्या है यहाँ पर हमें उसको अंजाम देना चाहिए। लेकिन ये वाजिब है, मुस्तहब है, ये चीज़ें समझ में नहीं आती। अब हम यहाँ पर गुफ्तगू करेंगे कि जब भी कोई शख्स किसी को किसी काम के लिए आमादा करता है, इन बास के जो तरीक़े हैं किसी भी शख्स को मोटिवेट करने का, किसी भी शख्स को बरंगेख्ता, बास का मतलब है मोटिवेट करना, आमादा करना, बरंगेख्ता करने के कितने तरीक़े हो सकते हैं? तो मुख्तलिफ तरीक़े मौजूद हैं, उनमें से चंद आपके सामने पेश करते हैं। पहला तरीक़ा या इशारतुन बिलयदी, यानी किसी भी इंसान को किसी काम के लिए जब आप हुक्म करना चाहते हैं तो आप अपने हाथों से इशारा कर सकते हैं। मसलन जाएँ यहाँ से कोई बंदा, तो आए, ये क्या है? ये इशारतुन बिलयद है। और समटाइम्स आप जो यहाँ पर इशारतुन बिलआइन अपनी आँखों के ज़रिए किसी को इशारा कर सकते हैं। आँखों के इशारे जो इशारा करना जानते हैं वो अपनी आँखों से किसी को बुला भी सकते हैं और किसी को जो है ना अपनी मजलिस से उसको जाने का भी आर्डर जारी कर सकता है। दो तरीक़े हो गए। और तीसरा तरीक़ा क्या है? बिलफ़्ज़ुल अमरी, मसलन लफ्ज़ अमर के बारे के ज़रिए वो क्या करता है? किसी को अमर करता है, जैसे उखरुज मसलन, इशारा करने के बजाय या उसको उठा के बाहर करने के बजाय लफ्ज़ उखरुज इस्तेमाल करता है कि यहाँ से निकल जाए। अब एक सवाल जो हमारे जहन में आता है वो सवाल क्या है? वो सवाल ये है, हयात अमर अगरचि बास पे दलालत करती है लेकिन बाद अवकात दिगर मानी में भी इस्तेमाल होती है, जैसे तअज़ीज़ के लिए। क़ुरान हकीम की तरफ अगर हम रुजू करें तो क़ुरान में ये जो हयात है मुतअद्दिद मानी में इस्तेमाल हुई है। मसलन तअज़ीज़ के लिए इस्तेमाल हुई है, व इन कुंतुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिन मिन मिस्लिही, सूरह बकरा आयत नंबर 23 में इरशाद परवरदिगार हो रहा है। अगर क़ुरान हकीम के बारे में अगर तुम लोगों को शक व शुबा है कि ये जो है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये किताब नाजिल हुई है, अगर तुम्हें शक है तो फातु भी सूरत में मिसली ही, क़ुरान की सूरतों की तरह कोई सूरत पेश करे। तो यहाँ पर फातु क्या है? फातु लफ्ज़ अमर है। ये लफ्ज़ अमर यहाँ पर जो इस्तेमाल हुआ है वो किस चीज़ के लिए इस्तेमाल हुआ है? इंसान हो चाहे वो जिन, इंसानों और जिनों की बेबसी को बयान करने के लिए, यानी इंसान और जिन मिलकर भी एक सूरत पेश नहीं कर सकते, तअज़ीज़ के लिए यहाँ पर हयात इस्तेमाल हुई है। कभी कभार ये लफ्ज़ अमर तमन्नी के लिए भी इस्तेमाल होता है, जैसे अला अय्युहल लैलु तवीलु अला इंजली बिसुबहिन व मल इस्बाहु मिनक बिअम्सल। यहाँ पर जो इंजली के जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है ये क्या है? आरज़ू करता है शायर यहाँ पर, रात को ढलने की जो है वो क्या कर रहा है? तमन्नी कर रहा है, वो आरज़ू कर रहा है। तो यहाँ पर हयात किस माने में इस्तेमाल हुई है? हयात जो है यहाँ पर तमन्नी के माने में इस्तेमाल हुई है। कभी कभार तस्खीर के लिए भी जो है ये हयात इस्तेमाल होती है, जैसे कून क़िरदतन खासीन, तुम बंदर बन जाएँ। तो यहाँ क्या है? ये तस्खीर के लिए। इसी तरह से कभी तहदीद के लिए है, कभी इंतज़ार के लिए, मसलन वक़ुलि अमलु फ़सयरल्लाहु अमलकुम व रसूलुहु। तो यहाँ वल मुमिनून,
यहाँ पर क्या है, जो कुछ अंजाम देना चाहें दे दें, तो ये क्या है, ये यहाँ पर हकीकत में इंसान को तहदीद करने के लिए है। इसी तरह से और दिगर मानी भी जिक्र हुए हैं। बस सवाल क्या हुआ, आपने कहा था एक माना है, जबकि यहाँ पर तो बहुत सारे मानी जिक्र हुए कुरान में, तो क्या जवाब देंगे। जवाब फरमाते हैं आयत अमर इन तमाम मवादित में इंशाए बास में ही इस्तेमाल हुई है, यानी चाहे तहदीद हो, ताजीज हो, अच्छा तमन्नी हो, तरजी हो, जो भी हो, इन तमाम मवारिद में इंशाए बाज़ में इस्तेमाल हुई है, और इख्तलाफ़ सिर्फ दवाई में मौजूद है। बस यहाँ पर जो अमर किया है, तो अमर के पीछे जो दाई है, जो गरज है, जो हिकमत है, उसमें इख्तलाफ है। कभी यहाँ पर जो है दाई क्या हो, तो कभी दाई जो है बास के पीछे जो दाई है वो मुतअल्लिक अमर को खारिज में वजूद में लाना है, कभी दाई इंसान के आजिज़ी को बताना है, कभी तमन्नी है, कभी तहदीद है, और कभी इंज़ार, जैसे वक़ुल अमलू फ़सयरल्लाहु अमलकुम व रसूलुहु वल मोमिनून, सूरह तौबा आयत नंबर 105। बस इन तमाम में क्या है, हकीकत में मकसूद मौला क्या है, बास ही है, लेकिन उसके पीछे, इस बास के पीछे जो मकसद और हदफ़ है, वो हदफ़ क्या है, वो हदफ़ कभी दाई जो है इंसान की बेबसी को बताना है, कभी इंसान की तमन्नी और आरज़ू को बताने के लिए, कभी तहदीद है, कभी इंतज़ार है। बस खुलासा क्या हुआ, खुलासा ये हुआ कि हयात अमर, जिसको हम सेगे अमर भी कह सकते हैं, यह हयात किसके लिए वाज़ा हुई है, यह इंशाए बास के लिए वाज़ा हुई है, और मुसनफ़ इसी नज़रिए को इख्तियार करते हैं। जिस तरह से मुसनफ़ फरमाते हैं, इस्तिफ़ाम, इस्तिफ़ाम क्या है, बाज़ औक़ात जो है किसी मतलब को समझने के लिए आप सवाल करते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात किसी से इकरार करने के लिए, किसी से इकरार लेने के लिए, जैसे कुरान में हल यस्तविल्लज़ीन यालमून वल्लज़ीन ला यालमून, तो यहाँ पर क्या है, क्या जानने वाले और न जानने वाले बराबर हो सकते हैं, नहीं हो सकते। तो यहाँ पर क्या है, इस आयत करीमा में हल जो इस्तेमाल हुआ है, ये हल क्या है, ये हल यहाँ पर इंशाए तलब फ़हम, असल में ख़ुद इस्तेफ़ाम जो है इंशाए तलब फ़हम के लिए इस्तेफ़ाम वज़ा हुआ है, लेकिन दाई पीछे उसके मुख्तलिफ दवाई हो सकते हैं। कभी दाई समझना मकसूद होता है, जिसमें कोई न जानने वाला अहले इल्म से सवाल करता है तो वहाँ पर समझना मकसूद होता है, लेकिन बासुकात जानने वाला किसी दूसरे शख्स से इकरार लेने के खातिर इसको इस्तेफ़ाम इनकारी भी कहा जाता है, उसको सवाल किया जाता है। तो यहाँ पर ये जो हयात अमर है, ये इस्तेफ़ाम की तरह ही है, जिस तरह से इस्तेफ़ाम इंशाए तलब फ़हम के लिए वाज़ा हुआ है, दवाई मुख्तलिफ हो सकते हैं, इसी तरह से हयात अमर भी इंशाए बास के लिए इसे वाज़ा हुई है, लेकिन दवाई मुख्तलिफ है। अब हम सवालात की तरह बढ़ते हैं। पहला सवाल यह है, हयात अमर किसे कहा जाता है, वाज़ह करें। दूसरा सवाल, हयात अमर और मादे अमर में क्या फ़र्क है। पहले आप जान चुके हैं कि मादे से क्या मुराद है, तो यहाँ पर इनमें क्या फ़र्क है। और तीसरा सवाल यह है कि मुसन्निफ़ के नज़रिए के मुताबिक हयात अमर किस चीज़ के लिए वाज़ा हुई है। और लास्ट जो सवाल है हमारा, वो ये है, मुसन्निफ़ की दलील क्या है, मुसन्निफ़ ने अपना जो नज़रिया पेश किया है, उस नज़रिए पर मुसन्निफ़ क्या दलील पेश करता है, उस दलील को वाज़ह करें। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।